सो रात को जैसे तैसे हमने जैस्पर को टोपी पहना के थियो के साथ, थियो मेरा सौतेला बेटा, उसके साथ बर्थडे सेलिब्रेट किया। सो हेलो गाइज, वेलकम बैक टू माय चैनल एंड ये है मेरा सेकंड ब्लॉग। आज हम देखेंगे कि हम जैस्पर का बर्थडे कैसे सेलिब्रेट करें। बट मुझे नहीं लगता जैस्पर बिल्कुल भी सेलिब्रेट करने के मूड में है, क्योंकि उसको सिर्फ सोना है, सोना है, सोना है। आई थिंक इन दोनों में सिर्फ एक ही सिमिलैरिटी है, एक को सोना पसंद है और एक को प्यार। सो गाइज बताइए मैं बर्थडे सेलिब्रेट करने कहाँ जाऊँ।